क्या आप जानते हैं कप सिरप की बोतलें हमेशा काले या भूरे रंग की क्यों होती हैं? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कप सिरप में ऐसे केमिकल कंपाउंड्स होते हैं जो धूप के संपर्क में आते ही केमिकल रिएक्शन करने लगते हैं, जिससे दवा का प्रभाव कम हो सकता है और दवा जल्दी खराब हो सकती है। और जो काले या भूरे रंग की बोतलें होती हैं वो धूप से आने वाली अल्ट्रावायलेट किरणों को अब्जॉर्ब कर लेती हैं, जिससे दवा जल्दी खराब नहीं होती। इसलिए कप सिरप की बोतलें हमेशा ब्लैक या ब्राउन कलर की होती हैं। लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें।